सौभाग्यशाली की परिभाषा देते हुए संत जन कहते हैं, शरीर, परिवार, घर, रिश्ते, स्त्री, पुत्र, संसार के सुख साधन अति सुंदर सभी प्राप्त जिन्होंने किए हैं, वो सौभाग्यशाली संसार में नहीं है। सौभाग्यशाली कौन है? संत जन कहते ना, यदि प्रभु की कृपा संसार मिलना है तो संसार तो रावण को भी मिला, हम और आपसे अच्छा मिला। ऐसी वैसी घर नहीं थी, ऐसी वैसी लंका नहीं थी, सोने की लंका थी। उसको सौभाग्यशाली कहा जाता है। तो रावण के पास तो सोने की लंका थी, उससे जैसा सौभाग्यशाली कौन हो? यदि खाना पीना सोना सौभाग्यशाली है तो भैया हमसे अच्छा तो कुंभकर्ण खाता था। ऐसा खाता था, एक आध दिन जग जाए तो पूरे इब्राहिमगंज की सुहा कर देते। 6 महीने में कई दिन जगता था, कह रहा ये 2-4 दिन जग गया ना, सीताराम कर दूंगा सारी सृष्टि को। एक बार में तो आधा भोपाल टकार जाता, इतना खाता। सोना अगर सौभाग्यशाली, उसके बराबर कौन सोता? 6 महीने सो ही रहा है, 6 महीने सो रहे हैं, वो सौभाग्यशाली नहीं है। अगर सब कुछ पाकर अभिमान करना तो दुर्योधन को कितना अभिमान था, इतना अभिमान था, जो पाया था सब कुछ नष्ट पाया तो था पर अभिमान था। इसलिए मान पान में सब गए, धन, वैभव और वंश, ना मानो तो देख लो रावण, हिरण्याकुश, कंस, सब चले गए। इनको अभिमान था, हमने ये पाया, सब नष्ट हो गया। और अगर कहो कि बहुत आयु पाकर मैं प्रसन्न हूं, तो रावण की जैसी आयु किसकी थी? कितनी आयु थी रावण की? आज विश्व में किसी के पास इतनी आयु नहीं थी जितनी रावण के पास। रावण ने ब्रह्मा जी से वर प्राप्त किया था। बोले क्या वर था? बोले हम काहू के मरे ही न मारे, संसार में हमको कोई ना मार पाए, ऐसा वरदान। इतनी आयु थी रावण, ब्रह्मा जी से वरदान मांग रखा था। पर एक बात कहे, विद्या भी इतनी थी, आज विश्व में रावण के समान विद्वान दूसरा कोई नहीं, इतना विद्वान था। इतिहास कहता है 4 वेद, 6 शास्त्र, 18 पुराणों का ज्ञाता, महान तपस्वी, जिसने शिवजी की तपस्या भी ऐसे करी थी, ये बीलपत्र नहीं चढ़ाए थे, गर्दन काट काट कर चढ़ाई थी शंकर जी। हम लोग तो 2-4 बीलपत्र चढ़ा दे, पूरे मोहल्ला में हल्ला कर देते, जानती हो? बोले क्या? बोले आज 5 पत्र की बीलपत्र चढ़ा के आए, 10 चढ़ा के आए। अरे यही पता नहीं तुम 5 पत्र की 10 चढ़ा के आई हो, तुम तो बीलपत्री चढ़ा के आई हो। रावण के जैसा भक्त कौन होगा? गर्दन काट कर चढ़ाता था शिव जी को, एक आध बार नहीं, रोज। ऐसा दशानन था, जब चलता था तो धरती डोलने लगती थी उसके चलने में। इतना परम शिव भक्त था। शिव की तपस्या पूजा कर 10 सिर चढ़ाकर लंका प्राप्त कर ली। रावण का बल पर लोक में विख्यात रहा, जिसने देवी, देवता, नाग, किन्नर, मनुष्य जो सुन लेते थे कि रावण आ रहा है तो घबरा जाते थे, भयभीत हो जाते थे। चलत दशानन डोलत अवनी, चलता था तो धरती डोलने लगती थी। ऐसा रावण था, जिसके चलने से पृथ्वी घबराती थी। सब कुछ था रावण के पास, परम शिव भक्त था। शिव का भक्त तो था, पर शिव की भक्ति उसने अभिमान से करी थी, दास भाव से नहीं करी। शिव की भक्ति उसने करी थी, मैं भक्त हूं। भैया इस बात का भी अभिमान अगर पालूं कि मैं भक्त हूं तो भी गिरना पड़ेगा। कोई कह दे हम ये करा रहे, अभी गिरना पड़ेगा। हम कथा कर रहे, हम कह दे हम कर रहे, सब भूल जाएंगे, धरा का धरा रह जाएगा। कह रहे हैं शंकर जी, करा रहे हैं शंकर जी, सुन रहे हैं शंकर जी, सब कुछ कराने वाले वही हैं। हम लोग तो माटी के पुतला हैं। तुम लोगों से कह दिया बैठ जाओ, जाकर सुनो। तुम्हारे भीतर बैठकर महादेव सुन रहे, हमारे भीतर बैठकर कह रहे हैं, और कराने वालों के भीतर बैठकर वही करा रहे हैं। इसलिए ऐसे भोले बाबा हैं, सब कुछ वही कर रहे हैं, वही करा रहे हैं, वही दिशा। कौन दयालु होगा? इसलिए बिनु सत्संग न हरि कथा, तेहि बिनु मोह न भाव।
मोह गए बिनु राम पद, होए न दृढ़ अनुराग। भगवान से प्रेम कब होगा? जब संसार से मोह नष्ट हो जाएगा, केवल भगवान से प्रीति हो जाएगी। और वो प्रीति कब होगी? शंकर जी की भक्ति करोगे तब होगी। क्यों? बोले उमा कहूं में अनुभव अपना, सत हरि भजन जगत सब सपना। ये सबरा स्वप्न है, बाकी सत्य अगर कोई है तो भगवान का भजन है। इसलिए भैया हम और आप वो सौभाग्यशाली हैं जिन्हें माघ के महीने में भगवान की कथा मिली। माघ चल रहा है, चैत्र की नवरात्रि में देवता अपने धाम को छोड़कर पृथ्वी पर रहते हैं। देवलोक छोड़ देते। और माघ का महीना कैसा है? बोले इस माघ के महीने में देवता अपने देवलोक को छोड़कर गंगा, यमुना, सरस्वती की त्रिवेणी है, वेणु माधव भगवान है, प्रयाग का तट है। और महाराज प्रयाग की पावन भूमि पर आकर सारे देवता निवास कर रहे हैं, कल्पवास कर रहे हैं। हजारों लोग चले जाओ इस समय प्रयाग, करोड़ों लोग कल्पवास कर रहे हैं, त्रिवेणी में स्नान कर रहे हैं। सच बात तो ये है, हम लोग प्रयाग नहीं जा पाए, माघ का स्नान नहीं कर पाए, त्रिवेणी में डुबकी नहीं लगा पाए। वहां गंगा है, यमुना है, भक्ति रूपी गंगा है, वहां ज्ञान रूपी यमुना है, पर वहां भक्ति रूपी गंगा प्रकट है, ज्ञान रूपी यमुना प्रकट है। पर प्रयाग में सरस्वती लुप्त है, बैराग रूपी सरस्वती लुप्त है। और हम लोग धन्य हैं, हम वहां प्रयाग नहीं गए। आप लोगों के भाव ने इब्राहिमगंज को ही कथा के द्वारा प्रयागराज बना दिया। यही प्रयागराज है, और इसी प्रयागराज में भक्ति, ज्ञान, वैराग की कथा की त्रिवेणी प्रकट हो रही है। और हम लोग यहाँ 7 दिन तक डुबकी लगाएंगे। देवता वहीं निवास नहीं कर रहे, देवता यहाँ भी निवास कर रहे। जब भगवान की कथा होती है तो देवता सब कुछ छोड़कर कथा में आ जाते हैं, भगवान की कथा सुनते हैं। इसलिए आप और हम परम सौभाग्यशाली हैं। माघ का महीना है, कितनी भगवान की कृपा है। देवता ऐसे योग को लिए तरसते हैं, हमको दुर्लभ योग में सत्संग मिल रहा है। इसलिए भैया आवत यही सर अति कठिनाई, राम कृपा बिनु आए न जाए। भगवान की कथा में आने के लिए इतने व्यवधान उत्पन्न होते हैं, इतने व्यवधान। कथा करवाने में इतनी विपत्तियां आती हैं, पता नहीं कैसे जाएंगे। बताओ इस समय हजारों लोग घर में सो रहे हैं, ठंड बहुत है भैया, कहाँ जा रहे हो, घरे सो घरे। पर आप हजारों लोगों में आप सौभाग्यशाली हो। ये ध्यान रखना, अगर संख्या से भगवान की प्राप्ति होती तो कौरवों के पास तो अरबों की संख्या थी, फिर भी हार गए। अर्जुन डरता था हमारी विजय नहीं हो पाएगी। बोले क्यों? बोली संख्या बहुत है। भगवान ने कहा चिंता क्यों कर रहा है, वहां संख्या ज्यादा है और तेरे पास संख वाला भगवान है। आप लोग सौभाग्यशाली हैं। बोले क्यों? हमारे महाराज श्री कहा करते हैं, जिन्हें जनता चुनती है वो संसद में जाते हैं, और जिन्हें भगवान चुनते हैं, जिन्हें महादेव चुनते हैं, वो सत्संग में आते हैं। आप लोगों को भगवान ने चुना है। क्यों? जैसे जैसे आप अच्छा कर्म करने जाओगे, सत्संग के लिए जाओगे, एक एक पैर पर ऐसी विपत्तियां खड़ी हो जाएंगी, पता नहीं अब नहीं होगा। ये बात गोस्वामी जी ने पहले ही कही। आवत यही सर अति कठिनाई, आते आते कितनी कठिनाई उत्पन्न होगी। आ कौन पाएगा? कौन आ पाएगा? हमारे राहुल भैया से पूछो, 1-1.5 महीने पहले हमारे पास आए विदिशा माता जी को लेकर। बोले महाराज जी हमको कथा करवाना है। हमने कहा भैया कथा करने वाले तो भगवान है ना, हम करने वाले हैं, तुम कराने वाले हो। कहा शीतला माता को सुनाना है। तो हमने इनसे कहा वो चिंता मत करो, माता ही कथा करेगी, वो माता ही सुनेगी बैठकर। हमारी क्या बात है, हमारे जैसे मनुष्य क्या एक अक्षर नहीं कह सकते अगर वो। क्यों? मूकम करोति वाचालम पंगुम लंघयते यत् कृपा तम हम बंदे परमानंद माधवम। अगर वो भगवती कृपा कर दे तो गूंगा बोलने लगता है, वो कृपा कर दे तो लंगड़ा पर्वत लांग जाता है। जिसकी कृपा से गूंगा बोलने लगता है, लंगड़ा पर्वत को लांग जाता है।
वो अगर कृपा कर दे, सारे संसार की अधिष्ठात्री देवी है, तो वो क्या नहीं करा सकती। क्यों? क्योंकि वह वही शिवा है और वही शिवा बनकर शिव की कथा करवा रही है। शंकर